नंबर 1, अंजीर खाने से पाचन और आंत की सफाई होता है। जिन लोगों को किडनी की प्रॉब्लम है उसे अंजीर नहीं खाना चाहिए। नंबर 2, खजूर खाने से दिल की बीमारियां ठीक होती हैं, लेकिन जिन लोगों को एलर्जी है उसे खजूर नहीं खाना चाहिए। नंबर 3, संतरा खाने से हमारे इम्यूनिटी मजबूत होता है, लेकिन संतरा को कभी खाली पेट या रात में ना खाए। नंबर 4, एलोवेरा ब्लड शुगर को कम करता है, लेकिन एलोवेरा प्रेग्नेंट महिला को उपयोग नहीं करना चाहिए। नंबर 5, मछली खाने से हार्ट अटैक और दिल की बीमारियां ठीक होती हैं, लेकिन जिसे सूजन है उसे मछली नहीं खाना चाहिए। नंबर 6, बादाम खाने से सूजन और कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, लेकिन बादाम को हाई ब्लड प्रेशर वाले मरीज को नहीं खाना चाहिए।